एयरपोर्ट्स कुछ ऐसी ट्रिक्स अपनाते हैं जिनसे पक्षी एयरपोर्ट और रनवे से दूर रहना ही पसंद करते हैं। सबसे पहले तो एयरपोर्ट के आसपास मौजूद तालाब वगैरह से पानी निकालकर उनमें पत्थर भर दिए जाते हैं और तो और एयरपोर्ट्स की आसपास मौजूद घास को भी डेली काटा जाता है ताकि आसमान में उड़ने वाले पक्षी घास या पानी देखकर नीचे न आए। ज्यादातर एयरपोर्ट्स में एयर कैनन का इस्तेमाल किया जाता है और इससे हवा में फायर करके पक्षियों को डराया जाता है। कुछ एयरपोर्ट्स में तो ऐसी LED स्क्रीन्स लगाई जाती हैं जिसमें पक्षियों को डराने के लिए अजीब अजीब पिक्चर्स दिखाई जाती हैं। बड़े बड़े एयरपोर्ट्स में रेडार सिस्टम का इस्तेमाल भी किया जाता है। रेडार की मदद से एयरपोर्ट के ऊपर उड़ रहे पक्षियों का साइज, उनकी लोकेशन और उनके मूवमेंट को ट्रैक किया जाता है। इसके अलावा कुछ एयरपोर्ट्स में तो साउंड कैनन का इस्तेमाल भी किया जाता है और इसकी मदद से आसमान में पक्षियों को डराने वाली